Very good morning, dear students. Students, today we are taking the topic that is the trigonometric function of sum and difference of two angles. So today we see how to find the formula or derive the formula for the sum of two angles or difference of the two angles. Means if we are given two angles like A and B, then what is the formula for A plus B and A minus B for different trigonometric ratio? Like you can say how to draw the formula of cos A plus B or sin A minus B. So this is very important, derivation of the formula. And from this point we get so many formula for the trigonometric function which are very useful in the future study. So this is very important video for you. So please like, subscribe and also watch very carefully so you can understand what is the meaning and how one can draw the formula of the sum and difference of two angles. So let's see. As we have already discussed two points, that is the value of sine of minus x always minus sign. ये अपने प्रॉपर्टीज में पढ़ा था स्टार्टिंग में, sin minus theta equal to minus sin theta and cos minus theta equal to cos theta या cos of minus x equal to cos x. These two results are also very important. Now we draw the expression for the trigonometric function of the sum and difference of two angles and related expression. The basic result of this connection are called the trigonometric identities. इनको हम trigonometric identities भी कह सकते हैं, because these are true for all angles, whatever the value of angle may be there. Clear? So first of all, we already know two things, that is sine of minus x equal to minus sine x, cos of minus x. ये इसलिए लिखा क्योंकि इस फॉर्मूले में यूज होगा, right? तो इसका हमको फॉर्मूला, अभी क्वेश्चन हमारा क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन ऑफ सम एंड डिफरेंस ऑफ टू एंगल. अगर आपको कोई दो एंगल दे रखा है तो उसके प्लस का फॉर्मूला क्या होगा, माइनस का. और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो अलग अलग हो सकता है, जैसे हमने कहा व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ कॉस एक्स प्लस वाई, या आपने कहा व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ कॉस ऑफ एक्स माइनस वाई. ये सम ऑफ एंगल है. अब इसके साथ कॉस भी आ सकता है, टेन भी आ सकता है, सेक भी आ सकता है, कोसेक भी आ सकता है, और रेशियो आ सकता है. इसी तरह से माइनस का एक्स माइनस वाई, अब इसके साथ साइन भी आ सकता है, कॉस भी. तो इन सब के फॉर्मूले क्या होंगे, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो इस चैप्टर में बहुत सारे फॉर्मूले, सो वी लर्न हाउ वी ड्रॉ दैट. पहले तो हम सीखेंगे कि उनको ड्रॉ कैसे किया, उसके बाद उसको आपको रिजल्ट यूज करने आगे वाली प्रॉब्लम, आगे डेरिवेशन नहीं आएगा. You have to remember the formula and that will be used to solve the further problems or different type of questions. So these are either you call the formula or you call the identities. Identities इसलिए कह रहे हैं because they are true for all real angles. सभी angle के लिए formula. So you can take any value of x or y, 0, 30, 40, 100, 1000, any degree or radian you can take. तो इस फॉर्मूले को प्रूव करने के लिए हम क्या करते हैं, एज यूजुअल जैसे कि हमने स्टार्टिंग से देखा है कि ट्रिग्नोमेट्री को हम सिर्फ एक यूनिट सर्कल से ही पढ़ रहे हैं, इसलिए आपको यूनिट सर्कल समझना बहुत जरूरी है और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी पढ़ रहे हैं, राइट. सो हियर वी आर कंसीडरिंग ए यूनिट सर्कल, और यूनिट सर्कल की कहानी हमने बताई थी, देयर ओनली रेडियस वन यूनिट, एक यूनिट है, वो एक सेंटीमीटर हो सकता है, एक मीटर, एक किलोमीटर, कुछ भी लो, ठीक है, इसके अलावा. सो वी टेक ए यूनिट सर्कल हूज सेंटर लाइज एट ओरिजिन, ओरिजिन पे इसका सेंटर लाइज करता है. अब देखिए इसमें हमने क्या किया है, वी आर टेकिंग द फोर पॉइंट, इसके ऊपर हमने फोर पॉइंट ले लिए है. पहला पॉइंट ये पी वन है, राइट. तो यूनिट सर्कल में ये आर्क है वो एक्स, इस आर्क इधर एक्स, इस आर्क लेंथ कितनी है, एक्स है. तो हमने डेफिनेशन में पढ़ा था दैट करस्पॉन्डिंग एंगल विल बी एक्स, तो इसका करस्पॉन्डिंग एंगल कितना होगा, एक्स, यानी ये एंगल कितना हो गया, सॉरी
So here P1 O P4, this angle is equal to x. इसको हमने एंगल x नाम दिया, क्यों दिया? क्योंकि यहाँ से यहाँ तक आर्क लेंथ है वो x है. अब P1 से लेकर के P2, we are taking the arc length as y. इसको हमने y नाम दिया. So corresponding angle, तो ये एंगल कितना हो जाएगा? P1 O P2. So angle P1 O P2 is equal to y. राइट right? अब इन दोनों एंगल को अगर हम मिला लें तो हमको क्या है? एक्स प्लस वाई. तो एक्स एंगल आपका ये हो गया और वाई ये हो गया. तो टोटल एंगल ये दिस एंगल दैट इज पी फोर ओ पी टू या और यू कॉल पी टू ओ फोर. तो एंगल पी फोर ओ पी टू इज इक्वल टू एक्स प्लस वाई. दीज ऑल आर मेजरमेंट इन रेडियन. हम बार बार मेजर कहेंगे नहीं कहेंगे, ये सब कैलकुलेशन आपका किसमें हो रहा है? रेडियन में, डिग्री मेजर में नहीं हो रहा. राइट, ऑल फॉर्मूले वी ड्रॉ व्हाट एवर दे ऑल आर इन रेडियंस. तो ये अंडरस्टेबल चीज है कि एंगल का जो आगे है एक्स डिग्री नहीं कहेंगे, एक्स रेडियन कहेंगे, लेकिन हम लोग यूज नहीं करेंगे रेडियन को, आगे लिखते नहीं है. राइट, सो वी कैन से एक्स प्लस वाई. अब देखिए एक एंगल हमने नेगेटिव डायरेक्शन में लिया ये, अब हम लोग क्लॉक वाइज डायरेक्शन आए तो ये एंगल है P3, इसका नाम क्या है? P3. So P3 O P4, ये एंगल हमारा माइनस वाई. माइनस वाई का मतलब क्या हो गया? इस एंगल का और इस एंगल का मेजरमेंट तो सेम है पर डायरेक्शन इज अपोजिट. ये जितना एंगल है उतना ही ये एंगल. मेजरमेंट और मैग्नीट्यूड आर सेम पर डायरेक्शन अपोजिट. यहां से हमने y दिया था इस साइड से और x दे रही है, दैट्स व्हाई दिस इज माइनस y. एंड एंगल पी ओ ओ पी थ्री इक्वल टू माइनस वाई. तो ये तो हमने एंगल मान लिए. अब करस्पॉन्डिंग उसकी आर्क भी होगी. डेफिनेशन के जितनी आर्क होती उतना ही एंगल होगा, बिकॉज इट इज ए यूनिट सर्कल. अगर यूनिट सर्कल है तो अगर इसका मल्टीपल में है तो आर्क लेंथ भी मल्टीप्लाई होती जाएगी, ठीक है ना. अगर रेडियस टू होगा तो ये माइनस टू आई आ जाएगी, ये टू एक्स हो जाएगा, ये टू वाई. So we already know formula L equal to R theta. So now we get this. Now as we have in Jandra हमने आपको बताया था कि किसी भी point के coordinate हम अगर लेते हैं that is given by P x coordinate cos x और y coordinate sin x, right? किसी भी point के coordinate अगर हम लेंगे trigonometry में, ठीक है ना, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री यूज करते हुए, तो उसके एक्स कोऑर्डिनेट को हम कॉस एक्स से लिखेंगे और वाई को साइन वाई से. ये आपको पॉइंट दिमाग में रखना है. अब जितना एंगल होगा, जैसे ये एंगल एक्स एक्स है तो यहाँ भी हमारा एंगल एक्स ही है, तो पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे? कॉस एक्स साइन एक्स. कोऑर्डिनेट ऑफ द पॉइंट पी वन, पी वन की क्या आ गए? कॉस एक्स साइन एक्स. इसी तरह पी टू. अब P2 के लिए टोटल एंगल हमेशा यहाँ से कैलकुलेट होगा, जैसे P1 के लिए यहाँ से यहाँ तक x है और P2 के लिए यहाँ से यहाँ तक x प्लस वाई. तो इसका टोटल एंगल कितना आ गया? ये x प्लस वाई. इसलिए P2 के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे? कोऑर्डिनेट ऑफ द पॉइंट P2 यानी cos ऑफ x प्लस वाई और sin ऑफ x प्लस वाई. जो हमारा ये जैसे x था जनरल, x की जगह क्या आ गया? थीटा. अब हमारा x प्लस y, बाकी सेम है cos x प्लस y sin x. सो दिस इज द कोऑर्डिनेट ऑफ p2. अब p3 के कोऑर्डिनेट देखिए, p3 को हम नेगेटिव डायरेक्शन में ले रहे हैं तो हमारा x क्या है? माइनस y. ये नेगेटिव है तो p3 के कोऑर्डिनेट ये होंगे, कोऑर्डिनेट ऑफ p3 cos ऑफ माइनस y sin ऑफ माइनस. This is the coordinate of the point P3. और P4 के आपको पहले से पता है, P4 lies on x axis. So its y coordinate will be zero. कोई भी पॉइंट अगर x axis पे है तो y coordinate zero. और x coordinate this distance. But this is the radius. ये radius है. कितनी है? 1 unit. That's why the coordinate of P4 are 1 and 0. Right?
इस तरह से इसकी भी कोऑर्डिनेट क्या आ गए, 1 0. सो ओवरऑल यू कैन सी दैट वी हैव राइट कोऑर्डिनेट्स ऑफ ऑल 4 पॉइंट. तो ये आपको दोनों पॉइंट अच्छे से ध्यान रखना है कि एंगल कौन से है और कोऑर्डिनेट करस्पॉन्डिंग क्या, ये दो बातें आपको अच्छी तरह से लर्न करना है, राइट. अब मैं फॉर्मूले पे आता हूं, हाउ टू ड्रॉ द फॉर्मूला. इसको मैं रफ कर लेता हूं, आप लिख देना. देखिए अब हमको ये फॉर्मूला चाहिए cos x plus y. इसके लिए देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल वी कंसीडर टू ट्राइंगल. अब हमको दो ट्राइंगल लेने की फॉर्मूला लाने के लिए देखिए कौन से दो ट्राइंगल एक मैंने कर रखा है P1 O P3 जैसे, राइट. अब मैं एंगल को थोड़ा सा आपको फिगर क्लियर कर देता हूँ ताकि डाउट नहीं रहे ज्यादा. ये रफ कर देता हूँ. Now we are considering triangle POP3. This triangle, this is bold triangle we are considering. So consider triangle P1OP3 and अब दूसरा triangle ये P2OP4. इन दोनों ट्राइंगल को लिखिए अच्छी तरह से, P2O4 एंड P1O3. ये ट्राइंगल अब इसमें लिखिए दो साइड है, दोनों ट्राइंगल की रेडियस है. जैसे ये P1O इज द रेडियस ऑफ द सेम सर्कल, OP3 इज ऑल्सो रेडियस, ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है, ठीक है. सिमिलरली OP2 and OP4 are also radius. So you can say here P1O is equal to P2O and P3O is equal to PO. Right? Yeah, all are equal. आप लिख सकते हो. अगर आपको confusion है, then be right. All equal. Because all are radius. Radii of the center. So अब इसमें दो ट्राइंगल की दो साइड है आपस में इक्वल है, क्लियर. तो 9th क्लास में आपने एक थ्योरम पढ़ी थी SES congruence condition. अब ये कौन सा एंगल इनके बीच का लीजिए, ये P1 OP3, ये ट्राइंगल का एंगल कौन सा है, ये एंगल P1 OP3 इज इक्वल टू, और इधर एंगल कौन सा P2 O P4, ये इक्वल है. लेकिन क्यों है, देखिए इसको ध्यान से, ये जो यहां तक मेजरमेंट है वो वाई है और यहां तक मेजरमेंट है वो भी वाई है. साइन भले नेगेटिव लेकिन बराबर है. जैसे मान लो ये 60 डिग्री है, ये -60, तो मैग्नीट्यूड बराबर है, राइट. लेकिन अब इसमें टोटल एंगल तो यहां तक पहुंच रहा है, देखो ये POP3, तो ये एंगल एक्स्ट्रा इसमें ऐड हो रहा. इसी तरह से हमारा एंगल इक्वल क्या है, POP3, ये एंगल इक्वल है लेकिन इसमें भी ये एक्स्ट्रा ऐड हो रहा. तो ये तो दोनों पार्ट इक्वल है बट बोथ हैव सेम सेगमेंट ऐड. ये दोनों इक्वल है, दोनों में ये पार्ट सेम ऐड हो रहा है, इसलिए टोटल एंगल आ रहा है इक्वल, राइट. तो इसको देखिए अच्छी तरह से, ये वाई है यहां तक और ये भी वाई है लेकिन हमारा टोटल एंगल क्या है, P4 OP2, तो ये एक्स्ट्रा ऐड हो रहा और इसमें भी एक्स्ट्रा ऐड हो रहा, दैट्स व्हाई दीज आर इक्वल. दोनों में सेम क्वांटिटी है, ये इक्वल है दोनों और इसमें, दैट्स व्हाई दिस इज इक्वल. तो ये आपको लिखना नहीं लेकिन समझना है, क्योंकि हम लोग ज्योमेट्री तो पढ़ नहीं रहे, तो 9th में पढ़ लिया, लेकिन आप डायरेक्ट लिख सकती. मैंने समझाने के हिसाब से कहा आपको ये करना है, दी कंसीडर ट्राइंगल एंड ट्राइंगल P1OP3 कॉन्ग्रुएंट विद ट्राइंगल P2O. ये डायरेक्ट लिख देना, नो नीड टू राइट दिस, लेकिन आपको समझना है कि ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है. तो ये दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट है, करेक्ट. नाउ टू ट्राइंगल आर कॉन्ग्रुएंट, देन देयर थर्ड साइड इज इक्वल टू, दो साइड तो ऑलरेडी आ गई,
डी डी स्क्वायर सर तीसरी कौन सी है, ये इसकी है और इसकी है, देयरफॉर पी वन पी थ्री इज इक्वल टू पी टू पी फोर, ये आपको रिजल्ट देना बस। थर्ड साइड बाय सीपीसी भी आप लिख सकते हो विद द हेल्प ऑफ सीपीसी। तो यहाँ पर आपको ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना कि आपको समझ नहीं आ रहा, घबरा नहीं है, ओनली जो है उसी दीज टू ट्राइंगल आर कॉन्ग्रुएंट। क्यों है कॉन्ग्रुएंट, क्योंकि चारों साइड इसकी इक्वल है आपस में, क्योंकि रेडियस है और बीच वाला एंगल दोनों का ऐसे ऐसे कॉन्ग्रुएंट हो गए। नाउ इफ ट्राइंगल आर कॉन्ग्रुएंट देन ऑल पार्ट आर इक्वल, तो ये आपका जो साइड रह गया पी वन पी थ्री इज इक्वल टू पी टू पी, बस आपको ये रिजल्ट यूज करना है, ठीक है। अब देखिए नाउ इस रिजल्ट को मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये वापस काम कर रही है। तो हमने क्या प्रूव कर दिया, P1 P3 is equal to P2 P2, दिस रिजल्ट भी। नाउ अब इस टेंथ में हमने फॉर्मूला पढ़ा था सेक्शन फॉर्मूला, अब इन दोनों की हम लेंथ निकालेंगे यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला, यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला। तो सेक्शन फॉर्मूला मैं शॉर्ट में लिख देता हूं, एक्स टू माइनस एक्स वन प्लस वाई टू माइनस वाई वन रूट ऑफ, ये आपका डी था। सेक्शन फॉर्मूला हमारा क्या है, डी इक्वल टू रूट ऑफ एक्स टू माइनस एक्स वन होल स्क्वायर प्लस वाई टू माइनस वाई वन होल स्क्वायर, ये हमने टेंथ के कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ा है, ठीक है ना। तो अब हमको क्या पॉइंट पी वन पी थ्री के कोऑर्डिनेट दे रखे, पी वन के कोऑर्डिनेट कॉस एक्स साइन एक्स, P3 के कोऑर्डिनेट cos x plus y sin, दोनों के दे रखे, तो सेक्शन फार्मूला से ही P1 P3 निकाल सकते हैं, दोनों का डिस्टेंस बीच का। इसी तरह P2 P4 निकालेंगे, तो ये आपका P2 हो गया, ठीक है, P2 के कोऑर्डिनेट ये है और P4 के ये, दोनों को माइनस करेंगे, तो दोनों का हम स्क्वायर कर लेते हैं, या फार्मूले में स्क्वायर रूट है, अगर स्क्वायर रूट में इधर हटा देता हूं तो ये स्क्वायर आ जाएगा डी स्क्वायर। तो हमारा इसका स्क्वायर क्या आ जाएगा, P1 P3 का स्क्वायर इधर रूट इधर ले लिया लेफ्ट साइड में, अब x2 माइनस x1, तो आप चाहे तो P1 की कोऑर्डिनेट पहले ले सकते हो या P3 के, राइट। तो मैं सपोज इसी ऑर्डर में ले लेता हूं, तो P1 का कोऑर्डिनेट ये और P3 के कोऑर्डिनेट ये, राइट। सो x1 माइनस x2 होल स्क्वायर ये हो जाएगा प्लस y1 माइनस y2, तो x1 की जगह cos x और सो वी राइट हियर cos x माइनस cos ऑफ माइनस y, ये आपका हो गया x2 माइनस प्लस y2 माइनस y1 sin x माइनस sin ऑफ माइनस y, तो ये आपका हो गया। नाउ वी सिंपलीफाई दिस, तो ये सब क्या रहेगा cos x माइनस, अब ये फॉर्मूला लीजिए cos माइनस x कैन बी रिप्लेस एज cos x, दिस cos माइनस x कैन बी रिटन एज cos x, ठीक है ना। तो यहाँ पर cos माइनस y को हम क्या लिखेंगे cos y, तो ये तो माइनस रहेगा और ये cos y इज इक्वल, इसी तरह से sin x, ये साइन माइनस है माइनस बाहर आएगी, तो साइन का फॉर्मूला ये है साइन ऑफ माइनस एक्स इज इक्वल टू माइनस साइन, यानी ये साइन बाहर माइनस को ले लेता है, तो ये माइनस साइन को बाहर लेगा प्लस हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, तो मैं इसको लिखूंगा साइन वाई होल स्क्वायर। अब आपको स्क्वायर को सॉल्व करना आता है, ए माइनस बी होल स्क्वायर और ए प्लस बी होल, तो इसको ओपन कर लीजिए, तो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए इंटू, इसी तरह से इसको भी मैं लिख देता हूं यहां पर इसी के साथ प्लस साइन स्क्वायर एक्स साइन स्क्वायर वाई प्लस टू साइन एक्स साइन वाई। अब आपको क्या करना, फर्स्ट आइडेंटिटी लिख ली है, जो हम लोगों ने फर्स्ट आइडेंटिटी यूज की थी 10th क्लास में, साइन स्क्वायर थीटा प्लस
वन। तो यहां पर देखिए साइन स्क्वायर एक्स प्लस कॉस स्क्वायर एक्स वही है, इसको मैं वन लिख दूंगा, इन दोनों को ऐड करेंगे साइन स्क्वायर एक्स प्लस कॉस स्क्वायर एक्स वन, इसी तरह से इन दोनों को भी ऐड करेंगे, थीटा सेम होना चाहिए, एंगल दोनों का सेम होना चाहिए, साइन स्क्वायर वाई एंड कॉस स्क्वायर वाई दैट इज आल्सो वन माइनस। अब देखो इन दोनों में हम टू कॉमन ले सकते हैं, प्लस टू कॉमन ले लिया तो ये क्या हो गया साइन एक्स, और अगर माइनस दे देते फॉर्मूला डायरेक्ट बन जाएगा माइनस टू इफ यू आर टेकिंग कॉमन, माइनस देंगे तो पहले ये आ जाएगा कॉस एक्स कॉस वाई, ये माइनस हो जाएगा माइनस बाहर ले गया साइन एक्स साइन, सो वन प्लस वन टू माइनस टू इंटू, अब ये फॉर्मूला ट्रिग्नोमेट्री का यूज कॉस, इसी फॉर्मूले को हमको बनाना है कॉस वाई माइनस साइन एक्स साइन, तो ये तो आपका इसकी वैल्यू आ गई पी वन पी थ्री पावर टू राइट। अब हम दूसरे वाला पार्ट ले रहे हैं, इसको लिख लीजिए कोई डाउट है तो बाकी मैं इसको वापस यहीं से करूंगा राइट। So now see we want to find the P2 P4. So P2 P4 ये रहा, मैं यहाँ लिखता हूँ P2 P4 इसका भी whole square, right? P2 P4 whole square. तो इसमें देखिए ये बाबा फॉर्मूला x2 minus x1 whole square plus y2 minus. तो P2 पहले ले लिया हमने P2 के कोऑर्डिनेट ये और P4 के ये. So x1 माइनस एक्स एक्स वाई वन माइनस वाई, तो यहां क्या हो जाएगा कॉस ऑफ एक्स प्लस वाई माइनस एक्स टू माइनस एक्स वन, वन की जगह वन इज होल स्क्वायर, वाई टू यानी साइन एक्स प्लस वाई माइनस वाई वन जीरो है, नाउ से अब इसको मैं सॉल्व करूंगा तो ये तो जीरो हट जाएगा, इससे बी जाएगा, इसमें ए माइनस बी का फॉर्मूला लग जाएगा, ये ए आ गया ए बी आ गया ए माइनस बी होल स्क्वायर, सो ए स्क्वायर वन का स्क्वायर वन माइनस टू इंटू ए एक्स प्लस वाई इंटू बी वन ही है, और इसको सॉल्व करोगे जीरो हट जाएगा माइनस जीरो ऑनले साइन स्क्वायर रह जाएगा, सो दिस इज साइन स्क्वायर x plus y। अब देखिए यहाँ वापस आइडेंटिटी लगेगी, ये cos square theta सपोज ये sin square theta, क्योंकि एंगल सेम है x plus y है, here also we have x plus y, so both angle are same, देखिए एंगल क्या है यहाँ पर cos square x plus y और ये sin square x plus y, that is one so we can write here cos square x plus y plus sin square x plus y that is 1, तो ये तो 1 हो जाएगा, so 1 plus 1 minus 2 cos of x plus y, इसको हम लिख सकते हैं 2 minus 2 cos x plus y, ये आपका नंबर 2 आ गया ये वाला, ये आपका a, इसको ध्यान से देखिए फॉर्मूले में P2 P4 whole square equal to what we are finally getting, that is 2 minus 2 minus 2 cos x plus y, ये आ गया आपका right hand side, इसका square कर सकते हैं, अब मैं यहां से वापस solve कर रहा हूं right, देखिए this can be written as, अगर ये दोनों इक्वल है कौन से P1 P3 इक्वल टू P2 P4 देन देयर स्क्वायर इज आल्सो इक्वल, इफ नंबर आर इक्वल देन देयर स्क्वायर इज आल्सो इक्वल। अब 1 से 1 ये हमारा 1 से हम किसकी वैल्यू रख रहे हैं cos x, ये हमारी वैल्यू किसकी दे P1 P3 होल स्क्वायर, तो P1 P3 होल स्क्वायर वैल्यू विल बी पुट हियर, अब इसकी वैल्यू दोनों की रखनी है, देखिए P1 P3 होल स्क्वायर की वैल्यू क्या आ रही है
टू माइनस टू इंटो दिस, तो इसको हम लेफ्ट साइड में लिख देते हैं, टू माइनस टू और ब्रैकेट कॉस एक्स कॉस वाई माइनस साइन एक्स साइन वाई इज इक्वल, ये तो आ गई है इसका। और राइट साइड में पी टू पी फोर होल स्क्वायर, राइट साइड में ही ये वैल्यू आ जाएगी, दैट इज टू माइनस टू कॉस एक्स प्लस, ये दोनों ही कंफ्यूज आपको नहीं होना था कि इक्वेशन वन लेना है इक्वेशन टू लेना है, वन और टू की वैल्यू मिला करके यहाँ रख दी स्क्वायर कर दी, तो ये हमने वैल्यू कर दी। अब देखिए दोनों साइड से टू टू कैंसिल हो जाएगा, माइनस टू कॉस एक्स कॉस वाई साइन एक्स साइन वाई, और इधर हो जाएगा टू कॉस एक्स प्लस वन, राइट। अब इसको और सिंपलीफाइड फॉर्म में लिख देते हैं, आपको फॉर्मूला मिल जाएगा, ऑन बोथ साइड वी डिवाइड बाय माइनस टू, सो वी गेट हियर बाय कॉस एक्स कॉस वाई माइनस साइन एक्स साइन वाई इक्वल टू कॉस ऑफ एक्स प्लस वाई, तो ये फॉर्मूला आ गया। सो फॉर्मूला फाइनली व्हाट वी आर गेटिंग दैट इज कॉस एक्स प्लस वाई, इसको मैं सही ऑर्डर में लिख देता हूं, फाइनली बात क्या करनी, cos of x plus y is equal to cos x cos y sin x sin y, so this is very important of studying formula for the trigonometry as the sum and difference of the two angles, with the help of this one we can draw the other फॉर्मूला, राइट। सो हमारा फाइनली फॉर्मूला क्या आ गई, तो बेटा इसमें आपको अगर ऐसा नहीं कि हमको समझ में नहीं आया या ज्यादा प्रॉब्लम लंबा लग रहा है, तो आपको एक बार वापस इस वीडियो को देखो फिर आपको समझ में आ जाएगा। और ये यूनिट सर्कल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूनिट सर्कल से हमने ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के साइन देखे थे, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन इंक्रीज या डिक्रीज हो रहा वो देखा था, और हमने कोऑर्डिनेट पे उनकी वैल्यूज क्या होगी वो भी देखी थी, और कौन से क्वाड्रेंट में किस तरह से वैल्यू आएगी दैट थी, एंड आल्सो वी आर ड्राइंग द फॉर्मूला ऑफ सम एंड डिफरेंस ऑफ विद द हेल्प ऑफ यूनिट सर्कल। तो आपको यूनिट सर्कल को अच्छी तरह समझ लेना, क्योंकि फॉर्मूला अगर भूल भी जाओगे दैट कैन बी रिमेंबर इजीली विद द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूले से आप कर सकते, राइट। अब देखिए इस फॉर्मूले के क्या क्या आगे और फॉर्मूले बन सकते हैं, कुछ फॉर्मूले हम देखते हैं, लेट्स बी सी, सो हियर वी आर गेटिंग द कॉस ऑफ एक्स प्लस वाई। अब अगर अपने को कॉस एक्स माइनस वाई का फॉर्मूला क्या होगा, अगर प्लस का आ गया, सो व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ कॉस एक्स माइनस वाई। अब बहुत आसान है, जब ये फॉर्मूला डेरिवेशन हो गया इसी को हेल्प करना, आपको वापस यूनिट सर्कल की जरूरत नहीं है, इसी को यूज करेंगे। तो हमारे पास cos x plus y का फॉर्मूला है, एंड वी नीड द फॉर्मूला फॉर x माइनस y, तो x की जगह तो x ही है, y की जगह क्या आ रहा है माइनस y, सो इन दिस फॉर्मूला वी रिप्लेस x एंड x एंड y एंड माइनस y, तो दोनों साइड में ही हम कर लेते हैं फॉर्मूला मिल जाए, देखिए तो cos x की जगह x प्लस y की जगह माइनस y मिल गया आपको, तो राइट साइड में भी चेंज करेंगे cos x cos माइनस y माइनस sin x एंड sin माइनस, तो जहां x था वो तो रहने दिया और y था उसकी जगह हमने क्या कर दिया माइनस y, इधर भी अब इसको सॉल्व करो, प्लस माइनस माइनस होता है, तो cos of x minus y का फॉर्मूला। अब देखिए ये फॉर्मूला cos minus x की वैल्यू क्या होती है cos x, ये याद रखना हमेशा साइन में, तो ये फॉर्मूला नंबर 1 और 2 है, ये फॉर्मूला 3 है और ये 4 वाला हम ड्रॉ कर रहे हैं, तो ये 1 और 2 बहुत इंपॉर्टेंट है, cos of minus x equal to cos x, तो यहाँ cos minus y को हम क्या लिखेंगे cos y हो जाएगा, राइट। ये फॉर्मूला यूज किया cos माइनस वाई इज इक्वल टू cos वाई, लेकिन sin माइनस थीटा इक्वल टू माइनस होता है, ये माइनस बाहर आता है साइन में, लेकिन sin माइनस
इक्वल टू माइनस साइन एक्स, तो इसीलिए ये साइन माइनस वाई है, ये माइनस बार यहाँ आ जाएगा, राइट, तो साइन माइनस थीटा ई माइनस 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 प्लस। तो फाइनली वी गेट अ फॉर्मूला, दिस इज द फॉर्मूला फॉर कॉस एक्स माइनस वाई। तो हमको दो फॉर्मूले मिल गए अभी, एक तो कॉस एक्स प्लस फॉर्मूला और एक कॉस एक्स माइनस फॉर्मूला। आपको ये याद रखना बहुत आसान है, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस साइन है, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस है। दूसरा, दोनों में फर्स्ट टर्म कॉस के और सेकेंड टर्म साइन के, बस कॉस का फॉर्मूला, इसलिए फर्स्ट कॉस आ रहा है और लास्ट में साइन, यहाँ पर भी कॉस आ रहा है साइन, सिर्फ साइन आपको याद रखना, बाकी प्लस है ना राइट साइन, बोथ द फॉर्मूलास हैव ओनली वी हैव साइन अपोजिट, क्लियर। नाउ इफ वी वांट टू फाइंड अ वैल्यू ऑफ कॉस पाई बाय 2, अब जैसे आपने टेंथ में पढ़ा था कि कॉस पाई बाय 2 माइनस एक्स इक्वल टू साइन एक्स, ठीक है ना, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का रेशियो पढ़ा था कि कॉस पाई बाय 2 माइनस एक्स इक्वल टू क्या होता है साइन एक्स। अब इसको इस फॉर्मूले से भी प्रूव कर सकते हो, ठीक है ना, ये जो फॉर्मूला है आप वन या टू में से कोई भी फॉर्मूला लगा दीजिए, ठीक है। अब ये जैसे मान लो फॉर्मूला मैं इसमें लिख, क्योंकि माइनस है कॉस पाई बाय टू माइनस पाई बाय टू माइनस एक्स है, तो एक्स की जगह मैं पाई बाय टू लिख देता हूं और वाई की जगह एक्स। सो इन दिस फॉर्मूला वी कैन पुट x एज पाई बाय टू एंड y एज x, ये दो चेंज कर लीजिए दोनों साइड, तो क्या होगा, देखिए cos x की जगह पाई बाय टू y की जगह, cos x की जगह पाई बाय टू y की जगह x, sin x पाई बाय टू sin y x। अब ये तो हो ही जाएगा, remaining formulae that very important in the trigonometry that are for sin x plus y
and sin x minus y and tan x plus y and tan. So that we have to see. So thanks for watching. Have a nice day.